व्लॉग होने वाला है बेहद खास, क्योंकि आज हम लोग आ गए हैं मंकी फॉल, जो तमिलनाडु के कोयम्बटूर में है। ये काफी खूबसूरत जगह है। चलिए हम आपको यहाँ के नज़ारे को दिखाते हैं। यहीं पर खत्म कर रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।